वैसे तो सब्ज़ी, गोश्त, फल हर चीज़ ही महँगी है, लेकिन जो बुनियादी ज़रूरत की इंतहाई अहम ज़रूरत की 2 चीज़ें हैं, एक आटा और एक चावल, वो काफ़ी तेज़ी से महँगे हुए हैं। तो आटे का मसला ये है कि गंदम इस साल वैसे भी पाकिस्तान की ज़रूरत थी 32 लाख मैट्रिक टन 29 लाख समथिंग 30 लाख के नज़दीक जो थी, वो उसकी प्रोडक्शन हुई थी। तो 2 लाख मैट्रिक टन की तो पहले ही पाकिस्तान में डेफ़िशिएंसी थी। या ताजिर कहना शुरू कर दिया। इस मुल्क के 80% ताजिर यही कुछ करते हैं। खुद वो कुछ चीज़ प्रोड्यूस नहीं करते, कुछ प्रोडक्शन नहीं करते, कुछ नहीं बनाते, इधर का माल उठा के इधर बेच देते हैं। इस मर्तबा हुआ ये है कि चूँकि होर्डिंग पहले शुरू कर दी गई थी, तो हुकूमत ने मार्केट में अभी सप्लाई दी नहीं है। पाकिस्तान के अंदर मजमूई तौर पर महँगाई जो है वो अपने मतलब पीक पर है और महँगाई एक इंटरनेशनल फिनोमेना तो है 2-4 साल से, लेकिन हमारे मुल्क में उसको मसनूई तौर पे बढ़ावा भी दिया जाता है। आजकल जो 2 चीज़ें वैसे तो सब्ज़ी, गोश्त, फल हर चीज़ ही महँगी है, लेकिन जो बुनियादी ज़रूरत की इंतहाई अहम ज़रूरत की 2 चीज़ें हैं, एक आटा और एक चावल, वो काफ़ी तेज़ी से महँगे हुए हैं। सैलाब से पहले आटे का 20 किलो का जो थैला था, वो ₹1450 का था, जो अब ₹2500 तक बिक रहा है, फ़रोख्त किया जा रहा है। ₹1850 गवर्नमेंट ने रेट बताया है, लेकिन वो उस रेट पे कहीं फ़रोख्त नहीं हो रहा। 2100, 2200, ₹2500 तक फ़रोख्त किया जा रहा है। उसके अलावा चावल जो है, वो 30 से ₹40 महँगे हो गए हैं। जो सैलाब से पहले जो रेट था, उससे 30 से ₹40 महँगे हो गए हैं। अब इन दोनों का जो इश्यू है, इन दोनों चीज़ों का, उसको अगर वन बाय वन डिस्कस किया जाए, तो आटे का मसला ये है कि गंदम इस साल वैसे भी पाकिस्तान की ज़रूरत थी 32 लाख मैट्रिक टन, 29 लाख 80 करोड़ 29 लाख समथिंग 30 लाख के नज़दीक जो थी, वो उसकी प्रोडक्शन हुई थी। तो 2 लाख मैट्रिक टन की तो पहले ही पाकिस्तान में डेफ़िशिएंसी थी गंदम की इस मर्तबा। उसके बाद जो उसका रेट निकाला गया, उससे किसान काफ़ी बददिल हुआ। फिर पाकिस्तान में एक ख़ास कल्चर है, एक ख़ास अंदाज़ है। हम यहाँ पे उन तमाम लोगों को ताजिर कह देते हैं जो कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पे एक जगह से चीज़ उठाई, दूसरी जगह से बेच दी और बीच में अपना कमीशन ले लिया और खुद को दुकानदार कहना शुरू कर दिया या ताजिर कहना शुरू कर दिया। इस मुल्क के 80% ताजिर यही कुछ करते हैं। खुद वो कुछ चीज़ प्रोड्यूस नहीं करते, कुछ प्रोडक्शन नहीं करते, कुछ नहीं बनाते, इधर का माल उठा के इधर बेच देते हैं और कमीशन को वो कहते हैं कि हम दुकानदार हैं। अब मसला ये है कि इन्हीं लोगों को यही लोग बुनियादी तौर पे होर्डर्स होते हैं। यही लोग बुनियादी तौर पे किसी भी चीज़ का रेट बढ़वाते हैं। तो इन्हीं होर्डर्स ने गंदम पहले रोकी, उसके बाद रोकने के बाद चूँकि एक ख़ास पीरियड आता है गंदम की फसल के बाद जब पहली दफ़ा साल में हो जाती है, सितंबर के नज़दीक एक जो सीज़नल हाइक आती है गंदम की कीमत में, वो हमेशा आती है हर साल। उसकी वजह ये है कि गंदम ख़त्म हो चुकी होती है, जो मार्केट में मौजूद होती है। जो फ्लावर मिल्स हैं, उनके पास भी ख़त्म हो चुकी होती है, उन्हें मार्केट से उठानी होती है। मार्केट से उठा के फिर उसे पिसवा के और आटे के थैलों की सूरत में या आटे की शक्ल में सप्लाई करना होता है। यही वो वक़्त होता है जब हुकूमत चीज़ों को सब्सिडाइज़ कर रही होती है और वो अपने पास जो उन्होंने गंदम ली रखी होती है जो अपने स्टोर्स में रखी हुई होती है, वो सप्लाई देती है फ्लावर मिल्स को, ताकि इसकी के अंदर बहरान भी ना पैदा हो और ये गैर ज़रूरी तौर पे महँगी भी ना हो। इस मर्तबा हुआ ये है कि चूँकि होर्डिंग पहले शुरू कर दी गई थी, तो हुकूमत ने मार्केट में अभी सप्लाई दी नहीं है और वो होर्डर्स को पकड़ रहे हैं और जब पकड़ना शुरू किया गया है, तो लाखों मैट्रिक टन गंदम बरामद हुई है। गुजरांवाला से, लाहौर से, पूरे पंजाब से बरामद हुई है और अभी जब ये हुकूमत का कहना ये है कि अभी मज़ीद होर्डर्स को हम पकड़ेंगे, इसको मज़ीद बरामद करवाएँगे और उसके बाद मार्केट में अगर ज़रूरत होगी, तो हम अपनी गंदम भी बेचेंगे या सप्लाई देंगे उसकी और ये हर साल होता है। मगर जब तक ये चीज़ें होती हैं, ये एक प्रिंसिपल ये जो तरीक़ाकार है, ये तो चल रहा है। लेकिन देखना ये है कि ये जो होर्डर्स हैं, इन्हें कंट्रोल क्यों नहीं किया जाता? उसकी वजह है, ये मिडल मैन या होर्डर या टू सम एक्सटेंट सो कॉल्ड दुकानदार, ये सारे के सारे प्राइवेट सेक्टर से ताल्लुक़ नहीं रखते। ये अपने तौर पे ऑपरेट नहीं कर रहे होते, बल्कि इनमें हुकूमती लोग भी शामिल होते हैं। हुकूमती लोगों के साथ भी इनका नेक्सस होता है, तो मार्केट में फ़्लो ख़राब होता है चीज़ों का और ये बाकायदा एक प्लान के तहत भी किया जाता है और जो लोग कर रहे होते हैं, उन्हें ऊपर के लेवल पे, रियासती लेवल पे, रियासत के अगर बड़ों का नहीं, तो जो मुतल्लका लोग हैं, उनकी ज़रूर हासिल होती है। ये वजह है कि आटा या गंदम हमारे यहाँ हर साल महँगी हो जाती है। और दूसरी बात ये है कि अगर बैनुल-अक़वामी सतह पे देखी जाए, तो मसला ये है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा गंदम रशिया पैदा करता है, फिर इंडिया भी बहुत बड़ी तादाद में गंदम पैदा करता है। लेकिन वहाँ उमूमी तौर पे रशिया को तो छोड़ दें, उन लोगों का कल्चर और है, वो ईमानदार लोग हैं और फेयर लोग हैं और फिर आबादी भी इतनी नहीं है और ज़रूरत से ज़्यादा बनाते हैं, वो तो सारी दुनिया को एक्सपोर्ट करते हैं वो। उनकी गंदम तो पूरी दुनिया में जाती है। भारत में भी बहुत बड़ी मिक़दार में गंदम पैदा होती है, लेकिन वहाँ भी कभी गंदम का क्राइसिस आता नहीं। उसकी बुनियादी वजह ये है कि पाकिस्तान इन दोनों मुल्कों से या गंदम ज़्यादा पैदा करने वाले मुल्कों से इस तरह मुख्तलिफ है कि यहाँ आटे का इस्तेमाल ज़्यादा है। इन ममालिक में बिलख़ुसूस भारत में अगर देखा जाए, तो आटे और चावल का इस्तेमाल बराबर-बराबर है।
یعنی 50% آٹا اور 50% چاول جو ہے وہ مسلمان کھاتے ہیں، اور نان مسلم جو ہیں وہ 80% چاول کھاتے ہیں اور آٹا 20% یوز ہوتا ہے، لہٰذا وہاں استعمال اتنا نہیں ہے، اور استعمال کے ساتھ ساتھ رزق کی بہت قدر بھی کی جاتی ہے، لہٰذا رزق کے نام کے اوپر دہاڑی نہیں لگائی جاتی، ہورڈنگ نہیں کی جاتی، اور ذخیرہ اندوزی کر کے پھر اس کی قیمتیں مصنوعی طور پہ نہیں بڑھائی جاتی۔ جہاں تک چاول کا تعلق ہے، ایک پاکستان میں چاول کی بہت زیادہ کوئی اتنی ضرورت نہیں ہوتی، پبلک کو جتنی ضرورت ہے اس کے مطابق چاول موجود ہوتا ہے، اور بلکہ باہر بھیج دیا جاتا ہے، ایکسپورٹ کر دیا جاتا ہے، اس میں پیسے زیادہ ملتے ہیں، اور سیلاب سے چاول کو کوئی زیادہ نقصان بھی نہیں پہنچا، تو پھر چاول مہنگا کیوں ہوا ہے؟ چاول کا مسئلہ یہ ہے کہ اب چاول بھی پرانا ہو گیا، اور پرانے چاول کی قیمت زیادہ ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ ہورڈنگ بھی تھوڑی بہت زیادہ نہیں، ہورڈنگ بھی کی گئی ہے، اور سیلاب کا بہانہ بھی بنایا گیا ہے، اگرچہ پنجاب کی جو چاول والی بیلٹ ہے اس بیلٹ میں سیلاب کا کوئی بہت زیادہ امپیکٹ نہیں تھا، اس سے پہلے ہی فصل دھان کی اٹھا لی گئی تھی۔ بہرحال چاول کی جو قیمت ہے اس میں اضافہ بنیادی طور پہ یہ اس وجہ سے ہے کہ پرانا ہو گیا ہے وہ، اور اس کی کوالٹی بہتر ہو گئی ہے، اس لیے اس کا ریٹ بھی بڑھا دیا گیا، اور یہ بھی ہر سال تقریباً ہوتا ہے، لیکن اس طرح نہیں ہوتا، 5-10 روپے کا فرق پڑتا ہے، 40 روپے کا فرق نہیں پڑتا۔ اب اس پہ حکومت کو سیریسلی غور کرنا چاہیے، کیونکہ گندم کا امپیکٹ پنجاب میں، چونکہ گندم زیادہ پیدا ہوتی ہے تو پنجاب سے گندم خیبر پختونخوا میں بھی جاتی ہے، بلوچستان میں بھی جاتی ہے، تو ان لوگوں کو بھی ضرورت ہوتی ہے، اور پھر جب یہاں مہنگی ہوتی ہے تو وہاں بھی بہت مہنگی ہو جاتی ہے۔ اب KPK میں بھی یہی حساب ہے، وہاں 2500 وہ 20 کلو کا تھیلا 2500-2800 روپے تک فروخت ہو رہا ہے۔ بلوچستان سے بھی یہ آوازیں آتی ہیں، سندھ کسی حد تک گندم میں وہ اپنی ضرورت پوری کر لیتے ہیں، کبھی ضرورت پڑتی ہے تو پنجاب سے لے لیتے ہیں، اور چاول کا استعمال پھر وہی بات آ گئی، چاول کا ایشو اتنا بڑا ہے نہیں، اس کا استعمال عمومی طور پہ پنجاب میں تھوڑا بہت ہے، KPK میں تھوڑا سا ہے، ورنہ بلوچ تو بہت کم کھاتے ہیں، اور پنجاب میں بھی اس کا استعمال اتنا زیادہ نہیں ہے۔ یہ ہندوستان والا معاملہ نہیں ہے کہ جہاں 70% لوگ چاول کھاتے ہیں وہاں چاول گندم سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، لیکن حکومت ہولڈرز کو جس طریقے سے ٹیک اپ کر رہی ہے، گندم کے ہولڈرز کو اسی طریقے سے چاول کے ہولڈرز کو بھی ٹیک اپ کرے، مارکیٹ کو نیچے لانے کی کوشش کرے، تو اسی ریٹ پر چیزیں فراہم کی جا سکتی ہیں جو ریٹ سیلاب سے پہلے تھا، بلکہ اس سے بھی نیچے لانے کی ضرورت ہے۔ خالی گندم اور چاول کی بات نہیں ہے، چکن کا جو ریٹ اوپن کر دیا آپ نے، مارکیٹ اوپن کر دی، اور اس کے نتیجے میں وہ ایک کسی جگہ ٹھہر ہی نہیں رہا، غریب آدمی کے لیے چکن کھانا بھی مشکل ہو گیا، تو ان تمام چیزوں پہ ایکشن لینا ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ نے لوگوں کا کچن ڈیمیج کر دیا نا تو جتنی مرضی خدمت کر لیں، اگر آپ ان کی بنیادی اشیاء ضروریات بالخصوص اشیاء قرونوش ان کو پراپر طریقے سے فراہم نہیں کرتے، تو جتنے مرضی آپ کام کر لیں، جتنے مرضی تعمیری منصوبے بنا لیں، بڑی بڑی کنسٹرکشنز کر لیں، دکھانے، بڑے بڑے پروجیکٹس لگا لیں، جب ووٹ کا وقت آئے گا نا، پبلک آپ کو ووٹ نہیں دے گی۔